ये सच है कि अल्लाह ताला ने औरत में बर्दाश्त और तकलीफ सहने की ताकत रखी है। वो हर दुख और तकलीफ को बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि वो दर्द दिए जाने की भी मुस्तहिक हो। और जिन लोगों को ये लगता है ना कि औरत को तड़पाने से, तकलीफ देने से, तरसाने से उसकी मोहब्बत में, उसकी शिद्दत में इजाफा होगा, तो ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। सारी जिंदगी हम मर्दों को ये सिखाया जाता है कि मर्द रोते नहीं, काश ये भी सिखाया जाता कि मर्द रुलाते भी नहीं है।